दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हेल्थी फ्रेंड टीवी यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटी को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो। खर्राटों से छुटकारा पाने के आसान तरीके। हेलो फ्रेंड्स, हमारे हेल्थ चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। हमारे चैनल का उद्देश्य आपको स्वास्थ्य संबंधी हर जानकारी देना है और आज हम आपके लिए लाए हैं खर्राटों से छुटकारा पाने के आसान तरीके। खर्राटे एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे खर्राटा लेने वाले को कुछ पता नहीं चलता, पर साथ सोने वाले की नींद खराब हो जाती है। हम अक्सर खर्राटों को एक साधारण प्रक्रिया समझकर टाल देते हैं, पर खर्राटे लेने का संबंध दिल से जुड़े कई रोगों से है। हालांकि खर्राटों का उपचार घरेलू और आसान तरीकों से किया जा सकता है। वजन कम करें। ऐसा देखा गया है कि मोटापे के शिकार लोगों को खर्राटे की तकलीफ अधिक होती है, क्योंकि गले के आसपास वसा युक्त कोशिकाएं होने से गले में सिकुड़न पैदा होती है, जिससे खर्राटों जैसी आवाज निकलती है। अगर आपको भी यह समस्या है और आपका वजन अधिक है तो आप अपना वजन कम करें, खर्राटों की समस्या भी कम हो जाएगी। कम नमक खाएं। नमक से एक ऐसा तत्व बनता है जिससे सांस लेने से तकलीफ होती है और खर्राटे आते हैं। कम नमक खाने से गले के अंदर की सूजन कम हो जाती है और खर्राटों की समस्या भी कम होती है। दिमाग को शांत रखें। सोते हुए हमेशा दिमाग को शांत रखें, इससे भी खर्राटे कम होते हैं। सोते हुए मन में सकारात्मक विचारों को ही आने दें, नकारात्मक विचारों से भी खर्राटों की समस्या हो जाती है। इसके अलावा रोजाना एक ही समय पर सोएं और आराम की नींद लें। व्यायाम करें। रोजाना व्यायाम करने से कई रोगों से बचा जा सकता है। अगर आपको खर्राटों की परेशानी है तो गले की मांसपेशियों के लिए व्यायाम करें, खर्राटों से मुक्ति मिलेगी। धूम्रपान न करें। धूम्रपान करना भी खर्राटों का एक कारण हो सकता है। इससे सांस लेने में परेशानी होती है और नाक और गले में हवा अच्छे से नहीं जा पाती। अगर आपको भी खर्राटे की समस्या है तो सबसे पहले धूम्रपान से बचें। इसके अलावा सिर को थोड़ा ऊपर करके सोने से भी खर्राटों से बचा जा सकता है। कम भोजन करें। सोने से पहले हमेशा कम भोजन करें। अधिक भोजन भी खर्राटों का कारण बन सकता है। हमेशा सोने से पहले लाइट खाना खाएं। इसके अलावा नींद की गोलियां इत्यादि भी न खाएं। हल्दी में एंटीसेप्टिक व एंटीबायोटिक गुण होते हैं, इसलिए इसके इस्तेमाल से नाक साफ हो जाती है और सांस अच्छे से आती है। सोने से पहले दूध में हल्दी डालकर पीने से खर्राटों से मुक्ति मिलती है। ओलिव ऑयल से भी सांस लेने की प्रक्रिया सही से हो पाती है। ओलिव ऑयल में शहद मिलाकर रोजाना पीने से खर्राटों को दूर करने में अच्छे परिणाम मिलते हैं। इलायची के दानों को हल्के गर्म पानी के साथ खाने से सांस लेने में आसानी होती है, जिससे खर्राटे आने की परेशानी दूर करने में सहायता मिलती है। पुदीने का तेल। पुदीने में मौजूद तत्व गले और नाक की सूजन को कम करते हैं, जिससे सांस आसानी से आती है। रात को सोने से पहले पुदीने के तेल को पानी में डालें और इससे गरारे करें। इस तरीके को कुछ दिन करने के बाद आपके खर्राटे कम होंगे और सांस भी सही आएगी। इस वीडियो को देखने का धन्यवाद। अगर आपको भी कोई स्वास्थ्य या सौंदर्य संबंधी समस्या है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हम आपके अगले वीडियो में आपकी समस्या का समाधान करने की कोशिश अवश्य करेंगे। आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।